एप्पल ने अनाउंस किया है उनका iPhone 12 इवेंट जो कि होने वाला है October 13th को। AMD ने अनाउंस की न्यू CPUs and GPUs in the lineup। PlayStation ने ऑफिशियल YouTube चैनल पे PS5 का teardown वीडियो शेयर किया। OnePlus 8T 5G के रेंडर्स लीक हो गए। We are the two tech dudes और ये है इस हफ्ते की टेक न्यूज़। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू WTN। एंड अगर आप वंडर करें हमने लास्ट वीक क्यों नहीं निकाला एपिसोड, दैट वाज बिकॉज़ लास्ट हफ्ते कुछ न्यूज़ थी नहीं कवर करने को और हमको ऐसे 2-3 मिनट का वीडियो नहीं बनाना था विद सम लीक्स और थोड़े ऐसे न्यूज़। बट आज का स्टार्ट करते हैं विद सब ऑफिशियल न्यूज़। गूगल ने लॉन्च कर दिया है Pixel 4a एंड द नेक्स्ट ऑडियो स्मार्ट स्पीकर इन इंडिया जो आ रहे हैं October 16 से। द Pixel 4a has been priced at 31,999 but will be available at 29,999 and the Nest smart speaker has been put at 7,999 but वो भी available होएगा at 1,000 का discount at 6,999। जितना हमको पता है Pixel 4a 5G and Pixel 5 will not launch in India। Why? Google निकालो यार, छोड़ दो। If you were planning to buy Nvidia RTX 3000 series जो अभी उनके लेटेस्ट आए हैं तो you might be a bit disappointed क्योंकि RTX 3080 और 3090 का Nvidia कह रहा है कि the demand is way higher than उनका जो सप्लाई है and इस साल पॉसिबल नहीं हो सकता तो सबको जितना डिमांड है उनको सबको सप्लाई करना। एंड 3070 का भी जब ये लॉन्च हुआ था उनकी वेबसाइट क्रैश हो गई थी तो लाइक दे नॉट केपेबल ऑफ डूइंग दैट राइट नाउ। PlayStation ने काफी टाइम बाद अपना फाइनली दिखा दिया teardown ऑफ द न्यू PS5 ऑन देयर ऑफिशियल YouTube चैनल एंड हमको काफी चीजें जो हम लोग तब से देखते आ रहे हैं स्पेसिफिकेशंस वो हमको फाइनली देखी कहाँ पे क्या लगता है। तो जो उनका ड्राइव है जो डिस्क वाला वर्जन उन लोगों ने दिखाया था एंड द डिस्क ड्राइव आल्सो हैज थोड़ी पैडिंग ऊपर नीचे एंड केसिंग ताकि वो डिस्क की स्पिनिंग नॉइज ना आए। उन लोगों ने काफी फोकस किया ऑन कूलिंग एंड नॉइज रिडक्शन इस बार एंड इसलिए कंसोल इतना बड़ा है। तो एक बड़ा सा 120 मिलीमीटर का फैन है जो दोनों तरफ से हवा लेता है एंड अंदर कूल करता है पूरा आसपास एयर वेंट से। तो होपफुली की कंसोल काफी क्वाइट रहेगा अनलाइक द PS4 एंड द PS4 Pro जो तो भाई एकदम जेट इंजन की तरफ चलते रहते हैं। तो ये जो सारा डस्ट आएगा बाहर से फैन से ऑब्वियसली डस्ट भी कलेक्ट करेगा बट यहाँ पे इन्होंने डस्ट कैचर्स लगाए हैं जो होपफुली साफ करने में काफी इजी है एंड दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज डस्ट गैदरिंग से कंसोल हीट अप होना स्टार्ट कर जाता है। देन कूलिंग की बात करते हैं उन लोगों ने एक इतना बड़ा हीट सिंक अंदर लगा दिया टू जस्ट कूल ऑल योर पार्ट्स इन। वो लोग क्लेम कर रहे हैं वेपर चेंबर जितना अच्छा कूल करेगा एंड अगर एक्चुअली उतना काम करता है वेल डन PlayStation, वेल डन। ऑल्सो जो उनका मेन सिस्टम ऑन चिप है उसकी ऑपोजिट साइड पे उन लोगों ने एक्चुअली लिक्विड मेटल यूज किया कूलिंग के लिए विच इज वेरी हार्ड टू डू बट जब परफेक्टली करो तो फिर बहुत अच्छे से काम करता है। तो अगेन मेरे को लगता है टेम्परेचर्स एकदम साइलेंट रहेंगे एंड लाइक दिस इज गोना बी समथिंग ग्रेट। जो साइड पैनल्स हैं उनको निकाल के आप M.2 ड्राइव भी अपना जो अपना एक्सपेंशन बे जहाँ पे आपका एक्स्ट्रा SSD लगेगा वो भी काफी इजीली एक्सेसिबल है एंड ऑल्सो अगर साइड के पैनल्स रिमूवेबल है तो शायद से कस्टमाइजेबल होंगे। प्लस अगर नहीं आए तो आप खुद ही स्प्रे पेंट करके उनको भी लगा सकते हो। तो फिर अगर आपको व्हाइट नहीं चाहिए ब्लैक रेड जो भी चाहिए ले लो। एप्पल ने 13 अक्टूबर को अपना इवेंट रखा है जो iPhone 12 जिसमें लॉन्च होगा हाई स्पीड ये था ईमेल इनवाइट जो सबको भेजा गया था एंड इस इवेंट पे iPhone 12 Max, iPhone 12 Pro एंड iPhone 12 Pro Max ये सारे फोन्स होने वाले हैं अनवील। तो जैसे हमने कुछ एपिसोड्स पहले कहा था कि iPhone 12 mini आने वाला है तो iPhone 12 mini is actually the iPhone 12 this time जो कि होगा एक 5.4 इंच स्क्रीन। iPhone 11 जो पिछले साल का था वो इस साल iPhone 12 Max बनने वाला है which will have a 6.1 इंच स्क्रीन जो पहले सेम था एंड इस बार का जो iPhone 12 Pro Max होगा that will be around 6.7 inch। Oh wow, 6.7 inches and हाँ तो Apple भी धीरे धीरे हर साल थोड़ा स्क्रीन साइज इंक्रीज करते हुए एंड ऑल्सो न्यू iPhones में छोटे नॉचेस रूमर्ड है एंड 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। तो लाइक ये अभी तक रूमर्स हैं तो अभी हम लोग को बाद में आना पकड़ने मत आना कि तुम लोगों ने बोला था और नहीं आए। AMD ने इस हफ्ते अपना होल्ड किया था इवेंट जहाँ पे उन लोगों ने अनवील किया अपने न्यू CPUs एंड GPUs। CPUs में उन लोगों ने अनवील किया अपना न्यू Ryzen 5000 सीरीज जहाँ पे वो लोग ऑलरेडी इंटेल से इतना आगे पता नहीं और कितना आगे होंगे बट ये है द Ryzen 5000 सीरीज विच इज बेस्ड ऑन Zen 3 आर्किटेक्चर जो उनके Zen 2 से न्यूअर फॉर्मेट में आया है। उन लोगों ने दिखाया द Ryzen 5900X, द Ryzen 5600X, 5800X and 5950X and the 5900X है which उसका उन लोगों ने सबसे ज़्यादा स्टार्ट दिखाए थे। तो दिस इज 26% फास्टर उनके लास्ट वाले मॉडल से जो सेम आया था मॉडल लास्ट ईयर एंड दिस इज a 12 core 24 threaded processor जो
पता नहीं कितना, मेरे को तो लगता है वीडियोस ऐसे रेंडर हो जाएंगी हमारी अगर उनको मिल जाए। एंड क्लॉक्ड एट 4.8 गीगाहर्ट्ज, सो सुप्रीम परफॉर्मेंस। AMD ऑलरेडी प्लान भी कर रहे हैं अपना Zen 4 आर्किटेक्चर वाले CPUs के लिए अभी से फॉर सम रीजन। एंड ये होंगे फिर 5 नैनोमीटर पे बेस्ड, जो उनसे मिलेगा उनको और एफिशिएंसी और पावर एंड पता नहीं क्या क्या। उन लोगों ने ऑल्सो अनवील किए अपने GPUs जो है Radeon 6000 सीरीज वाले। तो एक GPU को उन्होंने स्पेसिफिकली डेमो दिखाया था, बट GPU का नाम नहीं बोला उसमें। एंड मैं गेस कर रहा 6900 XT होएगा, जो लास्ट ईयर के फ्लैगशिप के आगे आने वाला है बेसिकली। एंड ये चला रहा था Borderlands 3 at 4K 60 FPS ऑन द हाईएस्ट सेटिंग्स, कंटिन्यूअसली 60 FPS मिल रहा था, विच इज वेरी वेरी गुड करंटली जो भी ग्राफिक कार्ड है उनके हिसाब से भी। एंड ऑल्सो लोगों ने टेस्ट करवाया था कॉल ऑफ ड्यूटी मॉडर्न वॉरफेयर एंड Gears of War 5। तो ऑल ऑफ दीज आर वेरी वेरी हाई एंड गेम्स एंड सब पे 60 FPS प्लस चलाना इज अ वेरी बिग डील। तो हो सकता है Nvidia के शायद से न्यू कार्ड्स को, मे बी नॉट द हाईएस्ट कार्ड बट बाकी कार्ड्स को टैकल करने के लिए निकाल दे। Sony has finally revealed कि कौन से गेम्स ऑफ PS4 आप खेल सकते हो ऑन द PS5 एंड बेसिकली सिर्फ 10 गेम्स ऐसे हैं जो आप नहीं खेल सकते हो। PS4 के सारे जो गेम्स है एक्सेप्ट फॉर 10 गेम्स वो आप खेल सकते हो ऑन द PS5 और जो 10 गेम्स हैं उनका हम नाम भी नहीं लेने वाले क्योंकि वो है sort of irrelevant, क्योंकि उनके नाम हमने कभी सुने ही नहीं है, किसी ने नहीं सुने होंगे। तो हाँ, this is a brilliant move by Sony and a very very good news for the new PS5 owners जिन्होंने कभी PS4 own नहीं किया या कुछ, क्योंकि PS5 पे there have been brilliant games, really good move Sony. Also PS5 will support the DualShock 4 जो अभी PS4 का कंट्रोलर है, लेकिन वो सिर्फ PS4 के गेम्स खेलने के लिए ही यूज होगा ऑन द PS5। तो हाँ, इट इज प्रीटी मच अंडरस्टैंडेबल क्योंकि PS5 के जो नए गेम्स आएंगे उन पे नए हैप्टिक फीडबैक्स एंड ऑल, मतलब न्यू फीचर्स रिक्वायर्ड होंगे। या बट पुराना PSVR अगर आपके साथ है तो वो करंटली यूज करते हैं PS5 से। सो या, Sony is doing very well in terms of supporting their current hardware. तो after bans in multiple countries like USA and India, पाकिस्तान ने भी finally ban कर दिया TikTok को over immoral and indecent content, जिसके साथ मैं डिसएग्री नहीं करूंगा। बट अपेरेंटली पाकिस्तान ने उनको थोड़ा टाइम दिया था ओवरटेकिंग आउट दीज वीडियोस एंड टिकटॉक ने कुछ रिस्पॉन्ड नहीं किया, कुछ फिक्स नहीं किया एंड वो बैन हो गए। उसके बाद ऑल्सो गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है टिंडर एंड ग्राइंडर को, विच वर बोथ डेटिंग एप्स। टिंडर इज फॉर एवरीवन एंड ग्राइंडर स्पेसिफिकली फॉर गे एंड लेस्बियन पीपल। तो या ये भी बैन हो गए एंड ओवर द सेम रीजंस बिकॉज ऑफ इमोरल एंड इंडिसेंट कंटेंट। एप्पल ने धीरे धीरे अपने जो सारे रिटेल स्टोर्स हैं थ्रू आउट द वर्ल्ड, उनमें से बोस, सोनोस और लॉजिटेक के स्पीकर्स एंड हेडफोन्स जो वो रखते थे वो धीरे धीरे निकालना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि अपेरेंटली एप्पल इज प्लानिंग टू रिलीज देयर ओन हार्डवेयर। उनके खुद के नए हेडफोन्स आने वाले हैं इन एसोसिएशन विद बीट्स बट विदाउट द बीट्स लोगो, एंड उनका जो होम पॉड एंड स्पीकर्स वगैरह है वो भी अपडेट होंगे। तो Apple is trying to get into the music market with their new headphones and stuff. ये स्ट्रैटेजी उन्होंने पहले भी अपनाई थी जब Apple Watch लॉन्च होने वाला था। उन्होंने धीरे धीरे फिटबिट जो वो रखते थे एप्पल स्टोर्स में वो निकालना स्टार्ट कर दिया था। तो दिस इज अ सिमिलर स्ट्रैटेजी फ्रॉम एप्पल अगेन। तो इंटेल ने अनाउंस किया कि वो नेक्स्ट ईयर निकाल रहे हैं अपने न्यू जनरेशन प्रोसेसर्स जो उनके 11 जेन CPUs होंगे, व्हिच इज कोड नेम रॉकेट लेक। अजीब नाम है बट ये आ रहा है इन द फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2021 एंड ऐसे लग रहा है अभी 10 जनरेशन अभी आया था एंड 11 जनरेशन भी आने वाला है। बट इट इज बहुत डिसअपॉइंटिंग चीज है कि ये अभी भी बेस्ड रहेगा ऑन द 14 नैनोमीटर प्रोसेस जो बहुत पुराना हो गया है। इंटेल थोड़ा न्यू कर लो, मतलब ऑलरेडी तुम्हारी पट रही है AMD से। तो अगर आपको लाइक बेसिकली एक्सप्लेन कर देता हूँ कि 14 नैनोमीटर प्रोसेस इसलिए बुरा है बिकॉज ट्रांजिस्टर साइजेस उसमें बड़े होते हैं तो दे आर लेस एफिशिएंट एंड हीटिंग जल्दी होती है उनमें। एंड रेस्ट ऑफ द इंडस्ट्री हैज मूव टू 10 नैनोमीटर, 7 नैनोमीटर, कितनी जगह 5 नैनोमीटर के ऑलरेडी प्लान्स बनने शुरू हो गए हैं। एंड इंटेल बहुत टाइम से फंसा हुआ है 14 नैनोमीटर पे बिकॉज आई एम लाइक जितना मैंने सुना है उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं आई है अभी भी टू प्रोड्यूस 10 नैनोमीटर एट अ मास स्केल। लाइक 10 नैनोमीटर पे शिफ्ट कर लो वो भी ठीक है, 14 बहुत पुराना हो गया है। कोरियन चिप मैन्युफैक्चरर SK Hynix ने अनवील किया है दुनिया का सबसे पहला DDR5 रैम, जो कि DDR4 से ऑफ कोर्स काफी ज्यादा इम्प्रूव्ड होगा। एंड DDR4 रैम जो है दैट हैज बीन इन PCs सिंस 2013, तो इट इज अबाउट टाइम कि नया वाला वर्जन आ जाए उसका। एंड इट इज एक्सपेक्टेड कि DDR5 रैम में देयर विल बी बेटर स्पीड्स एंड डेटा रेट्स और पावर कंजम्पशन भी लोअर होगा। तो या लुकिंग फॉरवर्ड टू इट एंड बहुत जल्दी मेन स्ट्रीम हो जाए होपफुली। तो फाइनल न्यूज़ ऑफ द डे पे चलते हैं। ट्विटर पे लीक हो गए ऑफिशियल 1+80 5G के रेंडर्स। आई डोंट नो ऑफिशियल रेंडर्स क्या होते हैं बट आ गए। ये पोस्ट किया ईशान अग्रवाल ने, हु हैज बीन रिलायबल इन द पास्ट फॉर पोस्टिंग लीक्स एंड रेंडर्स और ये सब। एंड लुक्स कूल, डिजाइन काफी चेंज हो चुका है एंड 2 कलर्स में अवेलेबल है।
एक है लूना सिल्वर एंड एक एक्वामरीन ग्रीन या जो भी ऐसा काइंड ऑफ, जो एक मैट फिनिश लग रहा है, एक ग्लॉसी फिनिश लग रहा है, तो दे कुड बी गुड डिजाइंस एंड यू नो व्हाट, ऑलवेज एक डिजाइन चेंज हमेशा वेलकम होता है। तो OnePlus जो नए रेंडर्स हैं, आई डोंट नो फॉर सम रीजन ऐसा लग रहा है कि मतलब एक जैसे हुआवे या ओप्पो वीवो का फोन है एंड उस पे बस OnePlus का लोगो लगाया हुआ है, क्योंकि मतलब थोड़ा OnePlus का जो डिजाइन थोड़ा अलग होता था इनसे, लेकिन धीरे धीरे वो लोग भी, पर वैसे भी ओप्पो और OnePlus का सेम पेरेंट कंपनी है, थोड़ा पहले क्लास ही लगता था। दैट इज ट्रू। Anyways, that was it for इस हफ्ते की टेक न्यूज़। हम आएंगे अगले संडे अगले हफ्ते की टेक न्यूज़ के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, चैनल को शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, और वो बेल बटन दबा दो घंटा वाला। एंड और क्या, आपको अगर कोई भी कमेंट्स है तो नीचे कमेंट कर दो, बिकॉज़ नीचे कमेंट करते हैं कोई और ओपिनियंस है तो यू कैन फीड इट अस एट द टू टेक डूड्स, एंड इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो फॉर ब्लूपर्स एंड मे बी न्यू स्पॉइलर स्टफ। आल्सो या हमारे पर्सनल चैनल नीचे चेक आउट कर लो, एंड या लेट्स गो, पीस।